दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बगल में आएगा बेल आइकन, उसको प्रेस कर लीजिए वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए। और अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक बटन को प्रेस करके लाइक कर लीजिए, ताकि हर टेक से रिलेटेड वीडियोस आपको सबसे पहले मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट आपका गाइड उज्ज्वल बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल गाइड फॉर टेक उज्ज्वल में। दोस्तों आज की वीडियो बहुत बड़ी तो नहीं होगी, लेकिन इन्फॉर्मेशन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट लगती है। मैं इसके ऊपर वीडियो तो नहीं बना रहा था, लेकिन मैंने सोचा यार बना देता हूँ, काफी लोगों की हेल्प हो जाएगी और कुछ लोगों का नुकसान भी होने से बच सकता है। तो मैं दोस्तों इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि कैसे आप कोई भी पीसी में जो भी आप रैम लाते हो, खरीद के लाते हो या आपके पास पहले से रखी हुई है और आप ये चाहते हो कि आपके पीसी में वो रैम लगा देना चाहते हो, तो कैसे रैम यहाँ पर सेट होती है। और मैं बताऊंगा आपको, पूरा करके दिखाऊंगा लाइव कि कैसे आप अपने पीसी में यहाँ पर इसको कैसे ओपन करके आप रैम को सेट कर सकते हो, कैसे जान सकते हो कि रैम यहाँ पर लग चुकी है या नहीं। तो वीडियो बहुत बड़ी नहीं होगी, लेकिन इन्फॉर्मेटिव वीडियो होगी। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए जान लेते हैं। चलिए दोस्तों, मैं जल्दी से आप लोग को बताता हूँ कैसे आप अपनी जो आपके पास रैम है उसको आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, लगा सकते हैं अपनी सीपीयू में। तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपना सीपीयू जो है वो ओपन करना होगा। तो मैं अभी अपना यहाँ पर सीपीयू को ओपन कर लेता हूँ। रैम को इंस्टॉल करना बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है, ईजी है और काफ़ी बस आपको थोड़ी चीज़ें का यहाँ पर ध्यान रखना होता है। और अब तो पबजी खेलना अगर आपको ज़रूरी है तो रैम होना ज़रूरी है आपके पीसी में। तो देख सकते हो मैंने पीसी यहाँ पर ओपन कर दिया। ये मदरबोर्ड आपको दिख रहा होगा, दिखने को आपको मिल रहा होगा, मदरबोर्ड यहाँ पर है और आपका इसी में प्रोसेसर होता है, इसी में सब कंपोनेंट्स यहाँ पर होते हैं, ग्राफिक कार्ड होता है। तो ये रैम देख सकते हो, एक रैम यहाँ पर लगी हुई है और एक स्लॉट यहाँ पर खाली है। जैसा कि देख सकते हो यहाँ पर 2 रैम लगती हैं और ये पिन है यहाँ पर रैम की। तो आप देख सकते हो एक रैम लगी हुई है, वहीं दूसरी रैम का जो यहाँ पर स्लॉट है आप कह सकते हो वो खाली है। तो यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास एक रैम यहाँ पर रखी है और ये मैंने रैम यहाँ पर कैसे सेट करनी बताता हूँ। तो आपको रैम को उसके ऊपर आपको स्लॉट के ऊपर लगाना है, बड़े बारीकी से लगाना है, बहुत जल्दीबाजी नहीं करनी, बहुत आराम से इसको लगाना है। और कॉर्नर में आप देख सकते हो पिन है, तो इन कॉर्नर में यहाँ पर पहले एक एक कॉर्नर में लगाना है और बहुत ही आराम से प्रेस करना है। जैसे ही आप प्रेस करोगे तो आपको एक आवाज़ सुनाई देगी और उस आवाज़ जैसे आपको सुनाई दे जाए समझ जाओ आप रैम लगी। तो बहुत ही आराम से दोनों कोनों को पकड़ के और धीरे धीरे दबाना है। वो जो लॉक है वो दोनों ऑटोमेटिक यहाँ पर क्लोज हो जाएंगे, तब आप समझ सकते हो कि हाँ आपकी रैम लगी। मतलब एक साउंड टाइप का सुनाई देगा और बाकी आपका इसी चीज़ में यहाँ पर आपका ग्राफिक कार्ड लगता है, ये प्रोसेसर आपको देखने को मिल जाता है और इंस्टॉल हो चुकी। तो अब आराम से अपने पबजी अगर खेलना चाहते हो, कोई रैम रखी तो इंस्टॉल कर सकते हो पीसी में। और किस प्रकार इंस्टॉल होगी वो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया। तो दोस्तों फाइनली आपने देखा कि कैसे आप अपने पीसी में जो है, अपने सीपीयू में जो है वो आप कैसे रैम लगा सकते हो। कोई बहुत ज्यादा बड़ी ट्रिक नहीं होती है, लेकिन आप अगर गलत रैम लगाते हो तो कुछ भी चीजें यहाँ पर खराब हो सकती हैं पीसी में। तो बेसिकली आपको एक रैम जो भी आपने खरीद के लाई है आपने, उसको जब आप सेट करते हो तो आपको एक साउंड सुनाई देगी, खट सी, आपको एक क्लिक साइड टाइप की यहाँ पर साउंड सुनाई देगी और जो भी रैम के जो साइड में होते हैं वो आपके दब जाएंगे। तो अगर आप ऐसे ओपन करोगे और रैम लगाओगे तो खट से जैसे होगा तो वो यहाँ पर आपकी रैम सेट हो जाएगी। तो कुछ इस प्रकार आप यहाँ पर रैम लगा सकते हो। तो बहुत ज्यादा बड़ी वीडियो तो नहीं थी, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि वीडियो चाहे बड़ी नहीं थी, लेकिन इन्फॉर्मेशन काफी आप लोग को बड़ी मैंने दी है। तो आपको कैसे लगी वीडियो के नीचे कमेंट करके जो बताएगा। दोस्तों अगर आज की वीडियो आप लोग को पसंद नहीं होगी, प्लीज लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं रोजाना टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए नहीं दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, अपना ख्याल रखिएगा।